हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो आज हम लोग देखते हैं इस सड़क पर इन लोगों को चला के देखते हैं तो कौन सा जल्दी जल्दी जाता है और कौन फंस जाएगा वही देखेंगे। तो अभी हम इस ट्रैक्टर को है ट्रैक्टर और एक है ऑटो को भी रख देते हैं। यहाँ पे है पुलिस की कार, वाह यहाँ पर है ट्रक तो लग रहा है चली जाएगी। और यहाँ पे है जेसीबी, एकदम मस्त वाली जेसीबी है। और यहाँ पे है ट्रैंकर को यहाँ पे रखते हैं सबसे पीछे। तो अभी हम लोग शुरू करते हैं यहाँ से। वो यहाँ हम लोग देते हैं कितना मस्त। ओ ओ ठुक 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 ठुक। यार बहुत धीरे धीरे जा रहा है। ओ ओ ठुक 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 ठुक। ओ वाह, तो पार कर गया अभी घास वाली सड़क पर। ओ वाह, ये तो अच्छा से पार कर गया। अभी हम लोग देखते हैं पुलिस की कार आ जाओ। ओ टुक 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 टुक। ओ कितना गजब जा रही है। ये तो बहुत धीरे धीरे जा रही है बट ये भी पार कर गई सही से। ओ वाह, इसको भी कुछ नहीं हुआ। तो अभी हम लोग देखते हैं जेसीबी। ओ जेसीबी तो सबको हरा देगी लग रहा है। ओ नहीं वाह, जेसीबी जल्दी पार कर गई। अभी हम लोग देखते हैं इस ट्रैंकर कितना बड़ा है। ओ पुं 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 पुं। वाह, ये भी पार कर गए, इन सबको धक्का भी दे दिया। वाह, अभी हम लोग देखते हैं सुपर कार तो नहीं जा पाएगी। ओ सुपर कार टूट जाएगी। ओ वाह, सुपर कार सबको धक्का दे दी। अभी जाते हैं हम लोग ऑटो के पास। ऑटो को ऑटो तो टूट जाएगा लग रहा है। नहीं, ऑटो इसके पहिया देखिए। ओ टुक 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 टुक। तो बच्चों, वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दी। इसको देखते हैं लेकर जाते। ये ट्रक तो सबसे अच्छी है, बहुत जल्दी जल्दी जाने वाली लग रहा है। ये तो सबसे धीरे जा रही है। कहाँ फंस गई? नहीं जा रही है, क्यों? तो वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दी। वो यहाँ पे सभी लोग आकर खड़े हैं।